यहाँ से पार्कोर। ओ यस, अब यहाँ से सीधा तो नहीं कूद सकता मैं। हाँ ठीक है, अब पहुँच गए यहाँ पे। आ जाओ। पूरे भाई ये तो खतरनाक वाला ही है। एक मिनट भाई, हेल्थ तो बहुत ज्यादा ही कम है। अपने को बैंडेज ये है। ओ भाई कौन है? इज एनीवन देयर? जो भी होगा वैसे भी मर ही जाएगा। इधर से आ रहा है। 2 बार मारता है हरामी कहीं का। चीटिंग करता है भाई ये। अपने को शायद दूसरा रास्ता है। अरे पूरे भाई, अब कहाँ से जाना है? अरे भाई अब यहाँ से भी। अच्छा ये लीवर है क्या? यहाँ पे क्या है भाई? यहाँ पे है क्या? मेरी अलग से फट रही है यार। ऊपर से आवाज निकाल निकाल के आते हैं यहाँ पे। अगर आगे क्या हुआ देखना चाहते हो तो चैनल पे जाके फुल वीडियो देख लो।